अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BL4 बर्ड्स लवर। तो भाई रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है, तो दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। ताक रातें चल रही हैं और जो है ना कबूलियत की घड़ी है, तो दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अच्छा, आज हम बात करेंगे कॉकटेल्स के सप्लीमेंट्स के ऊपर कि कौन कौन से कॉकटेल्स को सप्लीमेंट्स ज़रूरी होते हैं और क्या क्या करना चाहिए कि आपके बर्ड जो हैं वो ब्रीड भी करते रहें। जिनके पास ब्रीड नहीं आ रही वो ब्रीड करेंगे, जिनके पास ब्रीड आ रही है वो ब्रीड मेंटेन करके रखें अपनी। मतलब है कि एक केज बर्ड है, उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। आपने जो भी कोई भी सप्लीमेंट्स यूज़ करने हैं वो आप ही ने करवाने हैं उसको यूज़। अगर आप नहीं करवाओगे तो उसका जो है स्ट्रेस में आएगा बर्ड। इसके अलावा जो है वो प्लकिंग स्टार्ट करेगा, फिर जो है वो वीक होगा। तो बहुत सारे ज़रूरी सप्लीमेंट्स होते हैं जिस पे हम बात करेंगे आज इस वीडियो में। चलें भाई वीडियो शुरू करते हैं। देखें बहुत से लोग जो है ना वो सप्लीमेंट्स अवॉइड करते हैं। देखें, एक मेडिसिन्स होती हैं वो हम बर्ड को तब देते हैं जब बर्ड बीमार होता है। सप्लीमेंट्स हम यूज़ करवाते हैं बर्ड को जो बर्ड ठीक होते हैं, ठीक है। तो सप्लीमेंट्स भी उन्हीं ही बर्ड को दिए जाते हैं जो बर्ड जो है अच्छे से ब्रीड कर रहे हों और जो है ना जो नहीं कर रहे हों वो तंदुरुस्त हों। तो तंदुरुस्त बर्ड के लिए सप्लीमेंट्स की ज़रूरत होती है। अच्छा, बहुत से लोग जो है ना पुराने ज़माने के हैं और जो है ना बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो बात ऐसी करते हैं कि पुराने ज़माने की ना। जैसे कि एक हमारे ग्रुप में एक भाई हैं, तो अंकल हैं, वो कहते हैं कि यार हम आज से कोई 20 साल पहले जो है वो ब्रीड करवाते थे कॉकटेल्स की। हम सिर्फ जो है सॉफ्ट फूड में गंदम देते थे और खाने में कंगनी और बाजरा, और हफ्ते में एक दफ़ा लूसन हमारे पास अच्छी ब्रीड आती थी, सही ब्रीड आती थी। देखें वो ज़माना कुछ और था, ये ज़माना कुछ और है। अब जंगल के अंदर बर्ड होता है ना, उसके पास 1000 ऑप्शन होते हैं कि मैंने जो है वो ये भी खा लिया, मेरी इससे जो है ये वाली ज़रूरियात पूरी हो गई। तो ये सारी अब जो है मट्टी भी खाते हैं बर्ड जो है ना जंगल में। तो वो हम जैसे कि ग्रीड, बहुत से लोग पूछते हैं यार ये ग्रीड क्या होता है। तो आजकल जो है ना ग्रीड का बड़ा मंजन चल रहा है मार्केट के अंदर। और जो न्यू फैंसियर है ना वो बहुत जज्बाती आदमी होते हैं। न्यू फैंसियर जो होते हैं, जो नए नए कॉकटेल रखते हैं, वो हर चीज़ ख़रीदने की कोशिश करते हैं और जो है ना उनको सही नॉलेज नहीं होती है। अच्छा, नॉलेज से याद आया कि यार मैं हर वीडियो के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी ऐसी बातें कर लेता हूँ कि आप लोगों को जो है ना हर चीज़ मालूम होनी चाहिए। आप मुझसे वही चीज़ पूछते हो मेरा व्हाट्सअप नंबर देखकर कि ये बताएं, ये बताएं, ये वो जो मैं बता चुका होता हूँ, ठीक है। देखें, हम भी जब कॉकटेल्स की वीडियो देखते थे ना पहले, जब हमने कॉकटेल्स नहीं रखे थे, तो हमें भी बड़ा शौक़ था। तो हम भी नई नई बातें सीखते थे, उन बंदों से कांटेक्ट नहीं करते थे हम, ठीक है। तो अल्लाह पाक भाई आपको सब्र दे। अच्छा, ग्रीड का चक्कर क्या हुआ है कि ग्रीड में ना अलग अलग किस्म के पत्थर उन्होंने डाले हुए हैं और जो है ना सीपियाँ कूट के डाली हुई हैं। तो वो कहते हैं कि भाई ये एक नंबर ग्रीड है और ये है और वो है। देखें, ग्रीड का बेहतरीन सोर्स मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने बर्ड को ग्रीड यूज़ करवानी है ना, आप सिर्फ़ और सिर्फ पंसार के पास जाएं या किसी भी ऐसी दुकान पे जाएं जहाँ से ये चीज़ मिल जाए, मुल्तानी मट्टी, ठीक है। बहुत फ़ायदेमंद होती है बर्ड के लिए मुल्तानी मट्टी। वो आप रखें केज के अंदर, कूट कर अपने हाथ से उसको कूटें सिलबट्टे पे या किसी भी चीज़ पे। तो जब उसका जो है वो हल्का हल्का मोटा मोटा हो जाएगा, सीड्स जितने जो पीसीस बन जाएंगे, तो वो आप रखें, कॉकटेल खाएगा और उससे उसकी ग्रीड की जो ज़रूरियात हैं वो पूरी होंगी, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि भाई आप लोग नहीं डालो, आप लोग डालो। अब जैसे कि बर्ड है हमारा, कॉकटेल बर्ड है, उसका ना डाइजेशन प्रॉब्लम जो है ना वो बहुत ही वीक होता है, निज़ाम हाज़मा बहुत कमज़ोर होता है। तो हाँ, बहुत से लोग जो है ना वो कहते हैं कि यार हम उसको जो है ना भंग भी डालें, हम उनको सनफ्लावर सीड्स भी डालें, हम उसको सारी भी डालें, हम उसको जवी भी डालें, हम उसको पता नहीं क्या क्या खिला रहे होते हैं, सरसों वगैरह। तो मैं कहता हूँ यार देखो, बर्ड जो है ना
वो एक सिंपल वर्ड है, उसका वैसे ही स्मॉल पैरेट्स में आता है कॉकटेल। आपने जो है वो कम चीज़ें उसको यूज़ करवाएं ताकि उसका जो पेट का निज़ाम है, आते हैं ये मतलब रिलैक्स रहें, ठीक है। तो जैसे कि हमारी ज़िंदगी में कॉकटेल्स को जब हम पालते हैं तो प्रोबायोटिक जो है वो बहुत ज़्यादा किरदार रोल करता है। प्रोबायोटिक हो गया या फिर स्पार्क लिक्विड हो गया, ये सारे सप्लीमेंट्स हैं। और इसके अलावा मल्टीविटामिन्स हो गया, कैल्शियम हो गया, फर्टिलिटी के लिए एक चीज़ आती है वो हो गई। तो ये आप लोगों के पास होनी चाहिए। जिन जिन भाई ने बर्ड्स रखे हैं, में हैंड फीड होनी चाहिए, हैंड फीड इंजेक्टर होना चाहिए, लाइट एंटीबायोटिक्स होनी चाहिए, या एक मेडिसिन आती है इनरो के नाम से, वो होनी चाहिए। आपको कोई भी सामान चाहिए भाई मेरे पास से मिल जाएगा, दाना भी, सीड मिक्स भी मिल जाएगा आपको, हैंड फीड इंजेक्टर। कोई माइट्स का प्रॉब्लम है बर्ड को, कोई बर्ड आपका बीमार है, कोई सप्लीमेंट्स चाहिए, कोई मेडिसिन चाहिए, मतलब हर चीज़ आपका भाई आपको प्रोवाइड करके देगा, मेरे पास मौजूद होती है, ठीक है। मेरा व्हाट्सअप नंबर ऊपर आप देख रहे होंगे 03423252 915, ठीक है। अच्छा, तो हम बात कर रहे थे प्रोबायोटिक। तो प्रोबायोटिक जो हैं वो बहुत से किस्म के आते हैं, ठीक है। तो मेरे पास भी हैं प्रोबायोटिक, और जो है ना मैं वो यूज़ करता हूँ जो बेहतरीन है, बाहर की प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ मैं जो है ना वो ये कहता हूँ कि एक बर्ड है, आप उसको लोकल चीज़ें देने से बेहतर है कि आप महंगी चीज़, बाहर की चीज़ दे दो जो अच्छी हो, जिसका रिज़ल्ट आए, ठीक है। जैसे कि लोग मुझसे ना डिमांड करते हैं म्यालिक, यार आपके पास म्यालिक का है? यार म्यालिक का मैं आपको दे भी दूंगा, चलो अगर मेरे पास नहीं है मैंने रख लिया। तो देखें, एक चीज़ होती है जो पोल्ट्री सप्लीमेंट्स होते हैं, एक चीज़ होती है जो केज बर्ड सप्लीमेंट्स होते हैं। अब केज बर्ड सप्लीमेंट्स और पोल्ट्री सप्लीमेंट्स में क्या फ़र्क है कि जो पोल्ट्री की चीज़ें होती हैं वो ग्राउंड बर्ड्स के लिए दी जाती हैं, ठीक है। ग्राउंड बर्ड्स किसे कहते हैं? जो ज़मीन पे रहने वाले परिंदे होते हैं, मुर्गियाँ हो गई, चकोर हो गए, तीतर हो गए, मोर हो गए और टर्की हो गए, मतलब ये सारी ज़मीन पे रहने वाली परिंदे हैं जो फ्लाई नहीं करते उस तरह से, जिस तरह से एक केज बर्ड, तोता फ्लाई करता है, चिड़िया फ्लाई करती है, उस तरीके से फ्लाई नहीं करते। तो एक जो केज बर्ड होते हैं ना जो फ्लाई करते हैं, उनके लिए जो मेडिसिन्स या सप्लीमेंट्स, उनको सबसे पहले तो वही दें। अगर वो नहीं मिल रही तो मजबूरी का नाम शुक्रिया वाली कहानी होती है कि आप जो है वो पोल्ट्री की कोई चीज़ उठा के दे दें। इंसानों वाली चीज़ तो ना ही दें तो अच्छी बात है, क्योंकि इंसानों वाली जो मेडिसिन्स होते हैं या सप्लीमेंट्स होते हैं, जैसे मेरे से एक सब्सक्राइबर हैं, वो कहते हैं यार शाजिब भाई आपके पास कैल्शियम कितने का? मैंने बोला यार इतने का। कह रहा है यार शाजिब भाई मैं तो कैल्शियम पी यूज़ करवा रहा हूँ। तो देखें, ये कैल्शियम पी जो है ये एक बहुत ही लो क्वालिटी का कैल्शियम है, यहाँ तक कि हम तो म्यालिक का भी नहीं यूज़ करते, ये तो फिर कैल्शियम पी मेडिकल वाला है ये। तो सारी बात होती है भाई हर चीज़ का देखना, सोचना, समझना। अब जो मेरा कैल्शियम जो यूज़ करते हैं उनको उस कैल्शियम की आदत लगी हुई है, ठीक है। तो ईद के बाद जो है शिपमेंट आने का है कि शिपमेंट आएगी, रीस्टॉक होगा माल पूरा, लेकिन भाई हालात की वजह से जो है वो सारी चीज़ें गड़बड़ हुई हैं। और जो है ना आप लोग देखें, कोई भी भाई है, एक भाई ने मुझसे पूछा यार भाई हमारा जो कॉकटेल है वो ब्रीड नहीं कर रहा। मैंने बोला आप क्या देते हो उसको? उन्होंने बोला यार बाज़ार से दाना ला के दे देता हूँ और पानी रखता हूँ इनके पिंजरे में, मैंने कैल्शियम भी रखा हुआ है। मैंने बोला कैल्शियम क्या रखा हुआ है? कह रहे हैं कैल्शियम ब्लॉक। मैंने बोला उस आपको किसने बोला उस कैल्शियम ब्लॉक के अंदर कैल्शियम होता है? कह रहा है अच्छा। मैंने बोला हाँ आप ये बोल सकते हो कि फ़िश कैटल बोन के अंदर कैल्शियम होगा, लेकिन ये जो कैल्शियम ब्लॉक आते हैं इनके अंदर कैल्शियम नहीं होता। कह रहे हैं तो फिर ये क्यों रखते हैं? मैंने बोला बर्ड जब स्ट्रेस में होता है उसको नोचता है और जो है ना पर साफ़ कर लिए उससे, ठीक है, या स्ट्रेस में होता है तो उसको खाने की कोशिश करता है, चूरा चूरा करता है, अपना स्ट्रेस रिलीज़ करता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं जैसे प्रोबायोटिक है, कैल्शियम है, मल्टीविटामिन्स हैं, या फर्टिलिटी के लिए कोई सप्लीमेंट है, या फिर एनर्जी बूस्टर है,
तो ये अच्छा, एक स्ट्रेस के लिए भी एक सप्लीमेंट है मेरे पास, वो भी हम बर्ड को यूज़ करवाते हैं जब बर्ड स्ट्रेस में होता है। जब बर्ड मोल्टिंग पे होता है तब बर्ड स्ट्रेस में होता है तो हम उसको यूज़ करवाते हैं। जब या कोई बर्ड बाहर से आता है तो हम उसको यूज़ करवाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक स्टेप बाय स्टेप होती हैं। आप लोगों को भी पता चलेगा, आप लोग सुन रहे होंगे, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको भी आज ये पहली बार पता चला होगा कि स्ट्रेस के लिए भी एक सप्लीमेंट होता है। आप लोग देखें, ये जो स्पार्क लिक्विड है ना, ये विटाफार्म कंपनी का, ये स्ट्रेस के अंदर भी काम करता है, लेकिन ये एक्सपेंसिव होने की वजह से इसका एक ऑल्टरनेट है, वो हमारे पास मौजूद है पाउडर फॉर्म के अंदर। 1 से 1.5 ग्राम 1 लीटर पानी के अंदर वो यूज़ होता है। और स्पार्क लिक्विड तो 20 ml पर लीटर पानी में यूज़ होता है, 20 ml। ठीक है, अगर आपने 100 ml परचेज़ किया ना तो 5 लीटर पानी बनेगा आपका खाली। तो इस वजह से जो है हम डायरेक्ट स्पार्क के कतरे बर्ड के मुंह में उतार देते हैं 2, उससे भी बेहतर हो जाता है बर्ड माशाल्लाह, पानी में देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, हैंड फीड का बहुत अच्छा रिज़ल्ट आ रहा है। हैंड फीड का जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि हैंड फीड के जो मैंने रिव्यूज़ लिए हैं अपने सब्सक्राइबर्स से वो कैसे रहे हैं, उसकी भी आपसे डिटेल शेयर करूंगा। तो भाई ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भाई लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। BL4 बर्ड्स लवर को सपोर्ट किया करें। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियोज़ बनाता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़, दुआ में याद रखिएगा।